माँ, शायद शब्द छोटा है मगर मायने, अगर मायने ढूंढने लगे तो शायद ये जिंदगी ही कंपट जाए, ये जहां मुट्ठी जैसा तुच्छ लगने लगे। न जाने कितनी कहानियां, कितनी कविताएं, कितनी गजल और न जाने कितनी नज्म लिखी जा चुकी है माँ पर, मगर आज भी वो कहानी माँ की सुनाई हुई कहानियों के सामने फीकी लगती है। आज भी कविताओं के उन शब्दों में वो गहराई नहीं जो माँ के दुलार में है। आज भी उन गजलों और नज्मों में वो धुन की हरकत आज भी होती है जो हमेशा मैं माँ की लोरियों में नज़रअंदाज कर देता हूँ। मैं नहीं जानता मैंने अपना पहला शब्द कब बोला था, मैं नहीं जानता मैंने अपना पहला शब्द कब बोला था, हाँ मगर ये जरूर जानता हूँ कि पहला शब्द माँ ही बोला था, हाँ मगर मैं ये जरूर जानता हूँ कि पहला शब्द माँ ही बोला था। उस पहले शब्द को सुनकर माँ के चेहरे पर जो खुशी थी, काश काश मैं उस खुशी को देख पाता, उस खुशी को महसूस करने को आतुर अपने जुबा से सिर्फ माँ ही दोहराता, काश काश मैं वो लम्हा देख पाता। आज भी जब मुझे चोट लगती है तो माँ याद आती है, आज भी जब मुझे चोट लगती है तो माँ याद आती है, जब घर के कमरों में खामोशी दिखती है तो माँ याद आती है, जब रात को सपने में डर लगे या अंधेरे की चुप्पी में हम कहीं हों छिपे तो माँ याद आती है। माँ याद आती है हर उन पलों में जब खुशी का दौर हो या गम का हम पर जोर हो, बस माँ याद आती है। आज जब घर से दूर रहकर माँ के दुलार से मजबूर रहकर रातों में सोता हूँ तो नींद बस इस वजह से आती है क्योंकि मेरी माँ आज भी सपने में मुझे लोरियाँ सुनाती हैं, क्योंकि मेरी माँ आज भी सपने में मुझे लोरियाँ सुनाती हैं। ना मेरे हिस्से में कुछ ऐसा और ना ही कोई जमींदारी है, ना हिस्से में मेरे कुछ ऐसा और ना ही कोई जमींदारी है, ये इनायत है उस खुदा की, मेरे पास माँ जो सबसे प्यारी है, मेरे पास माँ जो सबसे प्यारी है। आज तुम साथ हो तो अच्छा लगता है, बीता वक्त तो झूठा था शायद मगर अब सच्चा लगता है, पर जब मैं देखता हूँ कल को तो एक सवाल नजर आता है जो ये दिल तुमसे पूछने को मजबूर हो जाता है कि क्या कल मिलोगे। मंदिर मस्जिद और मदिरालय सबका पता भूल गया, तुमसे बातें हुई तो तुम्हारे ख्वाबों में मशगूल हो गया, न बातें जचती अब किसी की और ना ही तुमसे अलग किसी से कुछ आसार है, तभी ये मन आज भी तुमसे पूछने को बेताब है कि क्या कल मिलोगे। साथ समझकर आए थे हम अभी, साथ रोए तो साथ हंसे भी थे हम अभी, इस चंचल मन को स्थिर रखने का तरीका तुमने ही सुलझाया है, इस चंचल मन को स्थिर रखने का तरीका तुमने ही सुलझाया है, हर पल हर लम्हा साथ आपका ही तो भाया है। इस अपनेपन की राह को तलाशता हुआ ये मन करीब आपके ले आया है और फिर से बस इसने बस यही दोहराया है कि क्या कल मिलोगे। कुछ चंद लम्हे ही सही मगर साथ बिताए तो हैं हमने, इन खाली पड़ी तस्वीरों में कुछ पल सजाए तो हैं हमने, कुछ हर्फ मिले हैं मुझे भी, उकेरूंगा उन्हें बस यहीं कहीं, इन हर्फों के पैगाम में, इन यादों के फरमान में आज भी बस एक ही सवाल गूंजता है जो तुमसे हर बार बस यही पूछता है कि क्या कल मिलोगी। बीते वक्त की गवाही देना शायद आसान है, ये मेरे दोस्तों के लिए है वैसे तो, बीते वक्त की गवाही देना शायद आसान है, उन लम्हों को यादों की पोटली बना देना शायद आसान है, शायद आसान है पुरानी यादों को महसूस कर बिछड़ने का गम करना, जाते हुए आंखों को अपनी नम करना, मगर क्या आने वाले वक्त में मिलना आसान है, मगर क्या आने वाले वक्त में मिलना आसान है, पुरानी यादों को नया करना आसान है, क्या आसान है पुरानी यादों पर अमल करना, अपनी अधूरी दोस्ती को मुकम्मल करना। इन बातों को सोचकर ये दिल ऐसे ही कुछ लिख जाता है और दरमियाँ एक सवाल छोड़ जाता है कि क्या कल मिलोगे। जो सवाल है ये दरमियाँ, जवाब भी तुम जानती हो, है दिल में तुम्हारे वो धड़कन, उसे आज भी तुम पहचानती हो, अब जाने का वक्त है तो जाते हुए बस यही सोचता हूँ, अरे पगली अब भी पूछता हूँ कि क्या कल मिलोगी। थैंक यू।